एवरीवन। अभी बज रहे हैं सुबह के 8 बज रहे हैं। मॉर्निंग डिवोशन हो चुका है, प्रेयर हो चुकी है। अब मैं पीऊँगी एक गिलास गर्म पानी, उसके बाद अपने दिन की शुरुआत करूँगी। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल अगेन। बस गर्म पानी पीने के बाद मैं अब आ गई हूँ किचन में, यहाँ चाय बनाने के लिए। और मैंने चाय के लिए लिया है एक दालचीनी का टुकड़ा, 2 लौंग और 2 इलायची। इसे मैं इसमें कूटूँगी, उसके बाद मैं पानी में डालूँगी और जब तक अच्छे से पानी नहीं उबल जाता तब तक मैं इसे उबालूँगी। चाहे तो इसमें एक अदरक का टुकड़ा भी डाल सकते हैं, पर आज मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ। फिर डालेंगे हम चीनी, जितना हमको मीठा चाहिए, नॉर्मल चाय पत्ती और दूध, और इसे हम अच्छी तरीके से उबाल आने देंगे। उसके बाद हम करेंगे अपनी चाय सर्व। जीरा, और थोड़ी राई, डालूंगी इसमें प्याज, और 1 मिर्ची। मैं डालूंगी करी पत्ता। गैस स्लो करूंगी मैं। बहुत थोड़ी सी हल्दी, ये उबाले हुए हैं। उबले हुए आलू, आंच तेज करके इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। मैं नमक भी यहीं डाल दूंगी। ये पोहा मैंने 1-2 बार वॉश किया, उसके बाद छोड़ दिया है। इसमें आप पीनट्स डाल सकते हो, एंड जब ये बन जाए लेमन जूस डाल सकते हो इसमें, फ्रेश लेमन जो होता है। हरा धनिया स्प्रिंकल कर दूंगी। गैस करेंगे बंद, निकालूंगी इसे प्लेट में। शाम को हम निकले थे थोड़ा सामान लेने के लिए। हम अपने नियर बाय मॉल गए हैं, वसंत कुंज में, जो 3 मॉल साथ में हैं, एम्बियंस, प्रोमेनेड एंड एम्पोरियो। अभी हम जाने लगे हैं एम्बियंस मॉल की पार्किंग में, और यहाँ एंट्री करने के लिए ही बहुत लंबी लाइन लगी हुई थी, बहुत लंबी क्यू लगी थी। जैसे ही हम अंदर गए, मैं आपको अंदर का भी व्यू दिखाऊंगी कि अंदर भी कितनी भीड़ थी। फिर जो सामान हमें लेना था, हमने जल्द से जल्द वो सामान लिया और हम बाहर निकले हैं।
मॉल में काफ़ी भीड़ होने के कारण मैंने शॉपिंग करते हुए ऐसे कुछ शूट तो नहीं किया है। एंड येस गाइज, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और चैनल के सपोर्ट के लिए इसे दूसरों को शेयर करें। एंड कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताएं कि आप किस तरीके की वीडियोस मेरे चैनल में देखना चाहेंगे, तो मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए ज़रूर पोस्ट करूँगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग गाइज। सी यू ऑन माई नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।